नमस्कार दोस्तों, मेडी पिल्स में आपका स्वागत है। आज मैं कोरेक्स एलएस सिरप के बारे में जानकारी देती हूँ। जानकारी देने से पहले आपसे विनती है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, कोरेक्स एलएस सिरप को खांसी, अस्थमा, बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए डॉक्टर प्रिस्क्राइब करने वाले सिरप है। फिर से बताएं फ्रेंड्स, कोरेक्स एलएस सिरप को खांसी, अस्थमा, बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए डॉक्टर प्रिस्क्राइब करने वाले सिरप है। कोरेक्स एलएस सिरप को फाइजर कंपनी मैन्युफैक्चर करता है। इसका दाम 100 ml का बोतल के लिए 93 रुपीज 50 पैसा। इसमें लिवोसॉल बुटामॉल, अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड और गुहोपेनासॉन इंग्रेडिएंट मिला हुआ है। लिवोसॉल बुटामॉल बलगम को तोड़ता है और बेहतर तरीके से सांस लेने की सुविधा देता है फ्रेंड्स। ये वायु मार्ग को साफ करता है और खांसी से राहत देता है। अम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड बलगम को साफ करता है। गुहोपेनासॉन बलगम को पतला बनाता है, इससे खांसी जल्दी ठीक होता है। अस्थमा, बलगम वाली खांसी का इलाज के लिए कोरेक्स एलएस सिरप एक बेस्ट सिरप है। इससे सिर दर्द, डिजीनेस, लूज मोशन आदि सिरप हो सकता है। कोरेक्स सिरप का डोज और ड्यूरेशन को डॉक्टर से फिक्स करें। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर का सलाह जरूर लेना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।